Greetings everyone, dear students. In the last class, we discussed about the architecture of 8086 microprocessor. Now in this class, we'll study about pin diagram of 8086 microprocessor. Before starting the pin diagram of the 8086 microprocessor, let's see that what are the basic features of 8086 microprocessor. The basic features of 8086 microprocessor are, it is 16-bit microprocessor, its ports 5 MHz, 8 MHz and 10 MHz clock frequency. Next is its ALU, that is arithmetical logical unit, is of 16 bit. It supports 1 MB of memory and address range is from 00000H to FFFFH. It requires +5 V power supply for the operation and it supports 20 bit address bus from A0 to A19 and 16-bit data bus from D0 to D15. It can work in two modes, that is minimum mode and the maximum mode. It supports multi-programming. It can fetch up to 6 instruction bytes from memory and queue them for execution purpose. And it also allows memory segmentation in 4 parts. Now we will discuss the pin diagram of 8086 microprocessor. You can see the basic pin diagram of 8086 microprocessor here towards your right hand side. It is starting from ground and ending at VCC. Pin number 1 is of ground and pin number 40 is VCC. Pin number 16 to pin number 2, look at this point. Pin number 16, it is starting from AD0. And pin number 2 is AD14 and these are increasing, that is from AD0, AD1, AD2 to up to AD14. These pins are called as address and data lines and these are bidirectional in nature, while AD15 is also available at pin number 39. Okay, A16 to A19 jo pins hain, from pin number 38 to pin number 35. Pin number 38 is at this point and pin number 35 is at this point. These are A16, A17, A18 and A19. These pins are multiplexed with status signals. Okay, that is from S3 to S6, S3, S4, S5 and S6. These are known as the status pins as well as the address pins. Okay. जो एड्रेस पिंस हैं वो आपकी A16 से A19 हैं एंड रिस्पेक्टिवली आपका जो स्टेटस सिग्नल है वो इन्हीं के साथ मल्टीप्लेक्स्ड है. S3 एंड S4 आर यूज्ड फॉर द सेगमेंट आइडेंटिफिकेशन. जो हमने बात की थी आर्किटेक्चर में मेमोरी सेगमेंटेशन की, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए दीज S3 एंड S4 सिग्नल्स आर यूज्ड. S5 is interrupt status, which gives the idea about the interrupt, while S6 is utilized as the status signal. If you see, S4 and S3 are used for the segment identification. If the values of S4 and S3 is 00, then extra segment is selected. If the value is 01, then stack segment is selected. If 10, then code segment is selected. And if the values are 11 of S4 and S3 status signals, then data segment is selected. Okay. Next pin is BHE bar. S7 is multiplexed with the BHE signal. And BHE signal is your bus high enable signal. It is also known as the output signal, which is available at pin number 34. It is used to enable the data of higher order lines. That means higher order lines means data lines which are starting from D8 and ending at D15. Means if the device wants to enable these lines, then BHE signal is utilized and this is used during the T1 clock cycle. Okay. Aur jo aapka signal multiplexed hota hai, S7 signal, that is sent during the T3 and T4 clock cycles.
BHE is used by the devices which are connected to D0 to D15 for transfer of data, and it is active when low. Bus high enable is also utilized to give the idea or to define whether a byte or word will be transferred from memory locations or to memory locations. That means if BHE, that is enable, bar is also there. If BHE bar is 0 and A0 is 0, that means whole word will be transferred. Okay. If it is 01, then upper byte from memory or to memory at odd address is transferred. 10, if BHE bar and A0 are 10, then lower byte from memory or to memory is transferred at the even address. And 11, then no operation will perform. That means BHE is also used to give the status of the transfer of the word, okay, with the help of the A0 signal. While S7 is status signal, this S7 is your status signal, which is multiplexed with the BHE, which remains always high during T3 and T4. Now, next signal is our RD signal. RD stands for read. Read, this is available at pin number 32 and used as output. Means direction, if you see at pin number 32, you will find out that the signal is going outside from the microprocessor. That means it is generated by the microprocessor and sent to another devices. It is active when low, and it is used for read operation by microprocessor with memory or input output, that is depends on the next signal, that is what is next, that is memory / input output status signal. If you see towards the right hand side, then you will find out that at pin number 28, this memory / input output status signal is available, that which defines that whether the read operation is done from the memory or the input output devices. Now next is pin number 22, that is ready. Ready is the input signal and available at pin number 22. Input signal means the signal is coming to the microprocessor. Now look at pin number 22, this one. The signal is coming from outer environment to the microprocessor. The direction is towards the microprocessor. If the direction is towards the microprocessor, then we call it input signal. And if it is away from the microprocessor, then it is known as output signal. Ready basically shows the acknowledgement from the peripherals that may be your input output devices or the memory. It is received from memory or input output devices or peripherals by the microprocessor. Its high state indicates that peripheral is ready to transfer the data. Now, next pin is your reset, which is the input pin and available at pin number 21. It is active high signal and used to reset the system. For proper function, it should remain high at least for 4 clock cycles. Now, next pin is your clock, that is CLK, which is available at pin number 21. And we all know that clock signal is required for the operation of the 8086 microprocessor. And it may be your 5 megahertz, it may be 8 megahertz, and it may be 10 megahertz. All these ranges are supported by the 8086 microprocessor. Now next is our INTR pin, interrupt pin. Okay, it is available at pin number 18 and it is input signal.
Input signal means that is INTR is received by 8086 microprocessor through the outer environment. Okay, it is interrupt request and it is active high signal and used by the peripheral devices to get access the resources of the microprocessors. Okay, the resources may be your address lines, it may be your math processor, it may be your data lines. Next pin is, that is pin number 17, it is NMI pin. NMI stands for non-maskable interrupt request. It cannot be neglected by the microprocessor. INTR may be neglected by the microprocessor in some cases, while NMI cannot be neglected by the microprocessor in any case. Okay. After receiving NMI from the peripherals, microprocessor releases all the resources for the use of the peripherals. Next is our test signal. When test bar is 0, that means it is high, and when test bar is 1, that means it is low. It remains high during computation, so wait statement is generally used in the programs. अगर हम इसका एक एग्जांपल देखें तो जनरली हम मैथ प्रोसेसर यूज़ करते हैं 8087, ठीक है, ये एक आपका एग्जांपल है मैथ प्रोसेसर का जो मैथमेटिकल कैलकुलेशंस के लिए यूज़ किया जाता है और वी कैन से इट इज़ यूज़ फॉर द कंप्यूटेशन पर्पस. इसका 8087 का जो बिजी सिग्नल है उसको कनेक्ट करते हैं हम 8086 के टेस्ट सिग्नल के साथ, ठीक है. दैट मीन्स कि जब आपका बिजी सिग्नल 1 रहेगा तो टेस्ट बार सिग्नल आपका क्या रहेगा, 0, दैट मींस हाई. सो 8086 माइक्रोप्रोसेसर को आपका वेट करना पड़ेगा टिल द कंप्लीशन ऑफ द कंप्यूटेशन. ओके, अदरवाइज बिजी सिग्नल अगर आपका 0 है, दैट मींस आपका 8087 की कंप्यूटेशन आपकी हो चुकी है, तो आपका टेस्ट बार सिग्नल जो आएगा वो क्या आएगा, 1 आएगा, दैट मींस इट इज लो. तो इन दिस केस 8086 जो आपका है वो आपका कंटिन्यू करेगा एग्जीक्यूशन को जो भी आपके प्रोग्राम में इंस्ट्रक्शंस लिखी होंगी. नाउ नेक्स्ट पिन इज योर VCC पिन, जो कि आपका अवेलेबल है पिन नंबर 14 पे, जिस पे हम लोग प्लस 5 वोल्ट DC जो है अप्लाई करते हैं फॉर द ऑपरेशन ऑफ द माइक्रोप्रोसेसर. एंड लास्ट पिन इज योर पिन नंबर 1 एंड 20. You can see pin number 1 is of ground as well as pin number 20 is also for the ground. ठीक है, इसको भी हम जो है ground terminal जो supply का है उससे connect करने के लिए इनको use करते हैं. Next जो है वो है अब हमारे modes. हमने starting में देखा कि हमारा 8086 microprocessor जो है it can work in minimum mode as well as in the maximum mode. तो minimum mode और maximum mode अगर आप देखें तो पिन नंबर 33 पे चले जाइए. इस मोड को सिलेक्ट करने के लिए जो है ये मिन ऑब्लिक मैक्स जो सिग्नल है वो आपका अवेलेबल है, जिससे कि हम 8086 माइक्रोप्रोसेसर के मोड को सिलेक्ट कर सकते हैं. ठीक है, अब इन दो मोड्स में ये माइक्रोप्रोसेसर आपका 8086 अलग अलग तरीके से काम करता है. व्हेन मिनिमम ऑब्लिक मैक्स बार सिग्नल इज हाई, दैट मीन्स 8086 will operate in minimum mode, otherwise it will work in the maximum mode. Pin number 24 to pin number 31 have two set of signals. आप देख सकते हैं यहाँ पे pin number 24, ये 24 है, 24 से लेके pin number 31 तक, ये आपके pin number 31 तक ये आपके two set of signals हैं. ठीक है, जिनको आप मिनिमम मोड और मैक्सिमम मोड में यूज कर सकते हैं. अगर आप यहाँ डायग्राम में देखें तो मिनिमम यहाँ मैंने लिखा है थोड़ा उल्टा करके, तो मिनिमम के नीचे ये जो सिग्नल्स हैं ये आपके मिनिमम मोड में जनरेट होंगे और ये जो सिग्नल्स हैं आपके ये आपके मैक्सिमम मोड में यूज होते हैं. तो मिनिमम मोड जनरली हम कब यूज करते हैं, व्हेन ओनली 1886 सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इज टू बी यूज्ड इन ए सिस्टम, और यू कैन से व्हेन द 8086 सिंगल 8086 माइक्रोप्रोसेसर इज अवेलेबल.
ओके अगर हम नंबर ऑफ 8086 माइक्रो प्रोसेसर्स या यू कैन से सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आप एक सिस्टम में लगाना चाहते हैं तो उस केस में हम कौन सा मोड यूज करेंगे, मैक्सिमम मोड। इन मिनिमम मोड सीपीयू इश्यूज द कंट्रोल सिग्नल्स रिक्वायर्ड बाय पेरिफेरल्स दैट इज इनपुट आउटपुट डिवाइसेस मेमोरी एटसेट्रा। ओके जबकि आपका जो मैक्सिमम मोड है दैट इज यूज्ड व्हेन मल्टीपल 8086 सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट्स आर टू बी यूज्ड इन ए सिस्टम। इन मैक्सिमम मोड 8288 बस कंट्रोलर दैट इज कनेक्टेड विद द 8086 इश्यूज द कंट्रोल सिग्नल्स रिक्वायर्ड बाय द पेरिफेरल्स। ओके डायरेक्ट जो है आपका नहीं इशू होता है कोई भी सिग्नल 8086 से, आपका थ्रू 8288 जो बस कंट्रोलर है उसके थ्रू आपका जो सिग्नल है वो आपके कंट्रोल सिग्नल्स वो जनरली पेरिफेरल्स को, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को या मेमोरी को आप कह सकते हैं, वो आपको 8288 बस कंट्रोलर से जनरेट होते हैं। सबसे पहले हम मिनिमम मोड पिन्स देख लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट जो पिन है दैट इज़ योर INTA पिन। INTA इज़ आउटपुट पिन, ठीक है। अगर आप पिन नंबर 24 पे देखेंगे जाके तो पिन नंबर 24 पे ये आपका क्या है, आउटपुट पिन है और मिनिमम मोड में आपका ये INTA बार सिग्नल जो है वो यहाँ पे रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है। INTA स्टैंड्स फॉर बेसिकली इट स्टैंड्स फॉर इंटरप्ट एक्नॉलेज, ठीक है। इट इज एक्टिव लो सिग्नल एंड एक्नॉलेजमेंट इज इश्यूड बाय द प्रोसेसर ऑन रिसीविंग ऑफ इंटरप्ट रिक्वेस्ट फ्रॉम द पेरिफेरल्स। जब भी आपका इंटरप्ट रिक्वेस्ट रिसीव होगा किसी भी डिवाइस से, पेरिफेरल से, बाय द 8086 माइक्रो प्रोसेसर, तो आपका 8086 माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा, इस पिन के थ्रू उसको इंटरप्ट एक्नॉलेज करेगा। ओके नेक्स्ट इज यूअर ALE दैट इज एड्रेस लैच इनेबल एंड इट इज आउटपुट सिग्नल एंड अवेलेबल एट पिन नंबर 25। ओके द प्रोसेसर सेंड दिस सिग्नल टू लैच द एड्रेस इन टू 8288 और 8283। जनरली जो है हमारा ड्यूरिंग T1 क्लॉक साइकिल माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, सेंड करता है एड्रेस बसेस को A0 से लेके A15 एंड A16 से लेके A19 तक। जबकि जो सेम जो पिन्स हैं अगर हमने जैसे पीछे देखा तो दे आर यूज टू ट्रांसफर और रिसीव द डाटा ड्यूरिंग अनदर मशीन साइकिल्स। और जो हमारा A16 से A19 पे था वो मल्टीप्लेक्स था विद स्टेटस सिग्नल्स फ्रॉम S3 टू S6। दैट मीन्स ये क्वेश्चन अब आपका बनता है, हाउ डज द मेमोरी और एन इनपुट आउटपुट पोर्ट रिमेंबर द एड्रेस फॉर द होल मशीन साइकिल। ये प्रॉब्लम आएगी आपको, उसके लिए क्या करते हैं हम लोग, ये जो आपका ALE है ये आपका माइक्रो प्रोसेसर ALE सिग्नल जो है वो इशू करता है उस एड्रेस को लैच करने के लिए। ओके किसमें, जो आपके लैच डिवाइसेस हैं 8288 और 8283, ठीक है। ऐसा करने से हम जो ये प्रॉब्लम है हमारी वो हमारी प्रॉब्लम रिड्यूस हो सकती है। कौन सी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो सकती है, टू रिमेंबर द एड्रेस फॉर द होल मशीन साइकिल बाई द मेमोरी और द इनपुट आउटपुट पोर्ट्स। ओके नेक्स्ट पिन इज आवर डैन पिन, डाटा इनेबल पिन, ठीक है। ये जो है ये भी आपका एक्टिव लो सिग्नल है और ये आपका आउटपुट सिग्नल है एंड अवेलेबल एट पिन नंबर 26। इट इज इशूड बाई द प्रोसेसर टू इनेबल बस ट्रांसीवर। बस ट्रांसीवर मीन्स इट मे बी एक्ट एज ट्रांसमीटर और इट मे बी एक्ट एज रिसीवर। 8286 एंड 8287 आर जनरली यूटिलाइज फॉर दिस पर्पस। नाउ नेक्स्ट इज डाटा ट्रांसमिट ऑब्लिक आर बार सिग्नल एंड इट इज आउटपुट सिग्नल एंड अवेलेबल एट पिन नंबर 27। इट स्टैंड फॉर डाटा ट्रांसमिट ऑब्लिक रिसीव। ओके इट कंट्रोल्स द फ्लो ऑफ डाटा कंट्रोल थ्रू बफर्स बाय द प्रोसेसर। व्हेन इट इज हाई देन डाटा इज रिसीव्ड, अदरवाइज डाटा इज ट्रांसमिटेड। ठीक है, इसको अच्छे से समझने के लिए हम लोग देख लेते हैं कि मान लीजिए आपका जो 8086 से जो डिवाइसेस हैं वो काफ़ी सारे डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, तो आपका जो बफर बेसिकली है दे आर यूज ऑन डाटा बस टू इंक्रीज द करंट ड्राइविंग एबिलिटी एंड द बेस्ट बफर एग्जाम्पल इज 8286।
When more than few devices are connected on data bus of 8086, in that case, outputs are not capable of supplying enough current drive. उस केस में आपका 8086 जो है वो जो outputs पे enough current drive की capability नहीं रखता उन devices को provide करने के लिए, तो इसी को avoid करने के लिए हम लोग क्या use करते हैं? Buffers use करते हैं. तो buffers are required to provide the sufficient current drive. Okay, जिससे कि आपका जो data है उसका कोई loss ना हो और इजीली सारे डिवाइसेस को डाटा जो है वो ट्रांसफर हो सके. ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज आवर एम ऑब्लिक आई ओ बार सिग्नल दैट इज अवेलेबल एट पिन नंबर 28 एंड इट इज आउटपुट सिग्नल. इट स्टैंड्स फॉर मेमोरी इनपुट आउटपुट. ओके. व्हेन इट इज हाई देन सीपीयू असेस मेमोरी, अदरवाइज सीपीयू असेस विल बी डन थ्रू द इनपुट आउटपुट डिवाइसेस. नाउ नेक्स्ट is our WR. WR is active low signal and available at pin number 29 and it is the output signal. ठीक है. तो it stands for write operation and when the WR bar is zero, that means it is high and microprocessor will perform write operation to memory or input output devices or the port. Okay. Now next is our HLDA is available at pin number 30. And it stands for hold acknowledge. It is issued by the microprocessor to acknowledge the hold request. Hold जो signal है वो आपका available होता है pin number 31 पे और ये आपका input signal है. That means it will come to the microprocessor from the outer environment. ठीक है. और ये आपका कब use होता है? When another device in microcomputer system wants to use data bus or address bus, then it sends hold request to the processor or you can say CPU. अब मान लीजिए जब भी आप कोई data transfer जब आप करते हैं तो data transfer आपका हो सकता है दो तरीके से. एक होता है आपका programmed data transfer, दूसरा होता है आपका direct memory access. ठीक है. तो जो आपका प्रोग्राम्ड डाटा ट्रांसफ़र है उसमें क्या होता है, मान लीजिए आप मेमोरी से कोई डाटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और इनपुट आउटपुट पोर्ट पे उसको लेके जाना है, तो मेमोरी से डाटा सबसे पहले कहाँ जाएगा? आपका सीपीयू पे जाएगा या प्रोसेसर पे जाएगा, उसके बाद आपका इनपुट आउटपुट पोर्ट्स पे जाएगा. ठीक है. जबकि आपका जो डायरेक्ट मेमोरी एसएस है, डायरेक्ट मेमोरी एसएस दैट इज डीएमए, उस केस में आपका क्या होगा, डायरेक्ट मेमोरी से आपका इनपुट आउटपुट पोर्ट पे जो है वो आपका डाटा जा सकता है. तो उस केस में आपका जो डिवाइस है वो क्या करेगा, आपका होल्ड रिक्वेस्ट जो है वो रिक्वेस्ट करेगा माइक्रोप्रोसेसर को, जिससे कि आपका जो ओवरऑल जो टाइम है, ठीक है, जो डाटा ट्रांसफ़र का जो टाइम है वो सेव हो सके. अगर हम उसकी डायरेक्ट जो वो जो डिवाइस है जो डाटा ट्रांसफ़र करना चाह रहा है वो उसकी डाटा बसेस को यूज़ करके डायरेक्ट जो है डाटा ट्रांसफ़र कर सकता है फ्रॉम मेमोरी टू इनपुट आउटपुट पोर्ट और फ्रॉम इनपुट आउटपुट पोर्ट टू मेमोरी. ठीक है. तो उस केस में आपका जो है होल्ड रिक्वेस्ट वो डिवाइस इशू करता है किसको, माइक्रो प्रोसेसर को 8086 को. ठीक है. और फिर उसको एक्नॉलेज करता है कौन, माइक्रो प्रोसेसर थ्रू HLDA सिग्नल. नेक्स्ट इज आवर मैक्सिमम मोड पिंस विच आर अवेलेबल फ्रॉम पिन नंबर 24 टू पिन नंबर 31 एंड फर्स्ट सिग्नल इज आवर QS1 एंड QS0. You can see these are available at pin number 24 and 25. ये pin number 24 and 25 पे available हैं. तो ये आपके output signals हैं and these signals indicate the queue status basically, which allows the external tracking of the instruction queue. अगर आपका QS1 और QS0 00 हैं तो उस केस में आपका no operation will take place. अगर आपका 01 state है इनकी, तो आपका जो फर्स्ट बाइट है जिसको हम ऑपकोड बोलते हैं फ्रॉम क्यू, वो आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा. नेक्स्ट आपका जो अगर ये 10 है तो आपका जो ओवरऑल जो क्यू है वो आपका एम्प्टी हो जाएगा. ठीक है. अगर इट इज़ 11 देन सब्सक्वेंट बाइट जो आपका है ऑपकोड का जो नेक्स्ट जो बाइट है वो आपका फ्रॉम द क्यू वो आपका एग्जीक्यूशन के लिए नेक्स्ट जो है वो चला जाएगा. नेक्स्ट इसके बाद जो है हमारा जो सिग्नल है वो है S0, S1 एंड S2 बार. दीज आर अवेलेबल एट पिन नंबर 26 टू 28 एंड दीज आर आउटपुट सिग्नल्स. दीज आर स्टेटस सिग्नल्स बेसिकली जनरेटेड बाय 8086 माइक्रोप्रोसेसर एंड गिवन एज इनपुट टू बस कंट्रोलर. ओके. दैट इज 8086
8888। ये जो जनरली है हमारा जो S0, S1 एंड S2 बार जो सिग्नल्स हैं, ये हमारे आपका जो है ये प्रोवाइड किया जाता है। 8086 माइक्रो प्रोसेसर प्रोवाइड करता है किसको? बस कंट्रोलर को प्रोवाइड करता है, जिसके बिहाफ पे आपका जो बस कंट्रोलर है वो कंट्रोलिंग सिग्नल्स जनरेट करता है। ठीक है, जैसे थोड़ी देर पहले हमने बात की कि आपका इस केस में जब आपके मल्टीपल डिवाइसेस कनेक्टेड होंगे, दैट मींस मैक्सिमम मोड जब आप यूज करते हो 8086 का, तो उस केस में कंट्रोलिंग सिग्नल जो जनरेट करता है वो आपका बस कंट्रोलर डिवाइस जो है वो इशू करता है। तो जब भी आप का जो माइक्रो प्रोसेसर है ये तीनों सिग्नल्स 000 इशू करेगा, तो उस केस में आपका इंटरप्ट एक्नॉलेज जो है वो ये सिग्नल जनरेट करेगा, कौन? बस कंट्रोलर। व्हेन इट इज 001 देन इनपुट आउटपुट रीड ऑपरेशन विल बी परफॉर्म, व्हेन 010 देन इनपुट आउटपुट राइट ऑपरेशन विल बी परफॉर्म, व्हेन इट इज 011 देन इट विल वेट, द एग्जीक्यूशन विल नॉट स्टॉप बट इट विल वेट फॉर द फाइनल सिग्नल दैट एग्जीक्यूशन हैज बीन कंप्लीटेड व्हिच इज गोइंग into the process. Now next is 100, it is your opcode fetch will take place in this case. 101 then memory read operation will be performed, when it is 110 then memory write operation will be performed, and when 111 then it will remain in the passive state. Okay, now next is our lock signal. Lock is active low signal and available at pin number 29, and it is output signal. Okay, when it is high then all interrupts are masked and hold requests are not granted to other connected devices or the processors. तो जब भी आपका कोई 8086 जो माइक्रो प्रोसेसर है, जब आपका कोई बहुत सीरियस ऑपरेशन कोई कर रहा होता है, तो वो क्या करता है, इसको हाई कर देता है, लॉक सिग्नल को हाई कर देता है, जिससे कि आपके जो अदर जो डिवाइसेस हैं वो इसको रिक्वेस्ट ही ना कर पाए होल्ड के लिए, ठीक है, या किसी इंटरप्ट के लिए कोई रिक्वेस्ट ना कर पाए, तो आपका उस टाइम पे ये जो है होल्ड रिक्वेस्ट को और इंटरप्ट रिक्वेस्ट को मास्क करने के लिए जो है ये माइक्रो प्रोसेसर इसको सिग्नल को यूज करता है। ओके, नेक्स्ट इज आवर RQ1/GT1 एंड RQ0/GT0। These are active low signals and bidirectional in nature, and these are available at pin number 30 and 31. Okay, you can see right hand side, these are available at pin number 30 and 31. RQ stands for request signal and GT stands for request grant signal basically. ठीक है, RQ1 और RQ0 के through जो है वो आपका जो external जो device है वो request करेगा किसको? 8086 को। These pins are basically used by the peripherals or the external processors for getting the control over the local bus through RQ1 bar and RQ0 bar signals. Okay? इसी के अपोजिट में इन्हीं रिक्वेस्ट को रिसीव करने के बाद आपका जो माइक्रो प्रोसेसर है वो थ्रू GT1 एंड GT0 वो आपका क्या करता है, रिक्वेस्ट ग्रांट सिग्नल्स को इन्हीं के रिस्पेक्ट में, जो आपका RQ1 बार और RQ0 बार जो आपका माइक्रो प्रोसेसर को रिसीव होता है उसको एक्नॉलेज करने के लिए आपका माइक्रो प्रोसेसर GT1 बार और GT0 बार जो है रिस्पेक्टिवली जनरेट करता है, ठीक है, इशू करता है एक्नॉलेजमेंट के लिए थ्रू रिक्वेस्ट ग्रांट सिग्नल्स, दैट इज GT1 बार एंड GT0 बार रिस्पेक्टिवली टू दी आउटर डिवाइसेस। इसका जो हायर प्रायोरिटी है, मान लीजिए आपका RQ1 बार और RQ0 बार सेम मोमेंट पे माइक्रो प्रोसेसर को रिसीव हुए किन्हीं भी दो डिवाइसेस से, तो उस केस में आपका जो प्रेफरेंस जो माइक्रो प्रोसेसर देगा वो देगा जो आपका RQ0 और GT0 बार का जो सिग्नल है, इससे RQ0 जो आपका रिसीव हुआ है, RQ0 बार से जो सिग्नल आपका रिसीव हुआ है, रिक्वेस्ट जो रिसीव हुआ है जिस भी डिवाइस से, उसको माइक्रो प्रोसेसर आपका फर्स्ट प्रेफरेंस देगा इन कंपैरिजन टू RQ1 बार सिग्नल के। सो दिस वाज ऑल अबाउट योर मिनिमम मोड एंड मैक्सिमम मोड ऑपरेशंस, ठीक है, एंड नाउ वी हैव seen all the pins of 8086 microprocessors and their operation also. तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें, और हाँ, इसको शेयर जरूर करें दूसरे स्टूडेंट्स को, जिससे कि दूसरे स्टूडेंट्स सीख पाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।